अगर आपके पास iQOO Z7S है या फिर Z7 है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप डायल पैड टोन को कैसे टर्न ऑफ कर सकते हैं। डायल पैड टोन आपका ये वाला है, जैसे नंबर डायल कर रहे हैं तो आपका साउंड आ रहा है, तो ये डायल पैड टोन बंद करने के लिए आप जाएंगे सेटिंग पे, स्क्रॉल करेंगे और आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ये रहा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन आएगा और ये आपका डायल पैड टोन है, यहाँ से ऑन हो रखा है तो इसको बंद कर लेंगे। इसी के साथ आपको और भी साउंड के ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे स्क्रीन लॉक साउंड, चार्जिंग एंड वाइब्रेशन साउंड, टच साउंड, स्क्रीनशॉट साउंड, ये सब, तो ये भी आप ऑफ कर सकते हैं। बाकी हम चलते हैं डायलिंग पे, तो देख सकते हैं अब नंबर डायल कर रहे हैं तो कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे टर्न ऑफ कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।